चलो चलो गाय गाय कह रही है मुझे भूख लग रही है। चलो भाई चलते हैं खेत में घास खाने के लिए। चलो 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 ये भरी। चलो ठीक है घास को खा लेते हैं। ये लो खा लो पेट भर कर खा लो। दूसरी जगह चलें। ये लो पेट भर के खा लो। मेरा तो पेट भर गया। चलो अब पानी पीने चलते हैं। ओके पानी पीने चलते हैं। ओ इतने सारे एनिमल तालाब के पास। अब तो मुझे डर लग रहा है, पता नहीं ये पानी पीने लेंगे कि नहीं। चलो देखते हैं, ट्राई करते हैं। मुझे भी पानी पी लेने दो मगरमच्छ जी। अरे मेरा तो पानी खत्म हो जाएगा। देखो वैसे भी इतने सारे जानवर हैं। कोई बात नहीं मुझे भी पी लेने दो, मुझे भी प्यास लगी है। चलो ठीक है पी लो भाई। चलो ठीक है पी लो भाई। वाह अब तो मैं एकदम पेट भर गया है मेरा। चलो ठीक है आपका तो पेट भर गया। वाह ये देखो एलिफेंट भी सोच रहा है कि मैं भी पानी पी लूं क्या। पी लो भाई साहब आप भी पी लो। ये देखो एलिफेंट का पेट तो भरा ही भरा है। इसने तो पहले ही खा लिया बहुत सारा। चलो तो फिर यहाँ बैठ जाओ आप। हॉर्स भी देख रहा है कि देखो सारे लोगों ने पानी पी लिया है और मुझे तो पीने नहीं दे रहा। चलो ठीक है मैं भी पी लेता हूँ पानी। ये लो। चलो ठीक है मैंने भी पी लिया। ओ लोयन तो जंगल का राजा होता है। ये देखो वाह जंगल का राजा होता है, तभी जी अपने तालाब को घेरे हुए है। सब इसी से पूछते हैं मैं क्या पानी पी लूं आपके तालाब से। तब ये कहता है हाँ पी लो, आप लोग मेरे ही दोस्त हो। ये देखो इधर देखो, ये छोटी सी काऊ। वाओ ये तो घास खा रही थी। ये ओ छोटे से तालाब में पानी पी लेती है ये। अरे ये तो छोटे से तालाब में पानी पी रही है। वाओ चलो आप भी यहाँ बैठ जाओ। ओके वाओ खेत में तो बहुत सुंदर घास है। देखो भाई देखो ये तो बहुत सुंदर हरी भरी घास है। ये तो बहुत अच्छा खेत है। देखो भाई देखो वाओ तालाब भी है। सारे एनिमल पानी पीने के लिए आए हुए हैं। मगरमच्छ सोच रहा है सारा पानी खत्म कर देंगे जी लोग मेरे तालाब का। थैंक यू फॉर वॉचिंग।